बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी आलू के पकोड़े और चटपटी खट्टी पानी वाली फुल्की। सबसे पहले हम बनाएंगे क्रिस्पी आलू के पकोड़े जो बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। इसके लिए मैंने 2 अदद आलू लिए हैं और इनको कद्दूकश कर लिया है। और इसके साथ हम लेंगे एक लार्ज साइज़ का प्याज, इसको भी मैंने स्लाइस कर लिया है। और इसके साथ हम ऐड करेंगे हाफ़ प्याली पुदीना, 2 अदद हरी मिर्च लिए हैं मैंने और इनको चॉप करके ये भी ऐड कर देंगे इसमें। और इसके साथ ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून नमक और 1 चुटकी हमने डाला है इसमें सोडा। अब मैं इन तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी क्योंकि आलू और प्याज अपना पानी रिलीज़ करते हैं, तो ये मिक्स के दौरान जितना पानी रिलीज़ करना होगा ये कर देंगे। अभी हमने इसमें बेसन ऐड नहीं करना। ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके बेसन ऐड करेंगे और इसमें पानी ऐड नहीं करना हमने, जस्ट इसी तरह हम ड्राई बेसन ऐड करते रहेंगे। जितनी नीड होगी उतना ही बेसन हमने इसमें डालना है। इस तरह थोड़ा थोड़ा बेसन मैं ऐड करती जाऊंगी क्योंकि इसमें जितना पानी इन्होंने रिलीज़ किया है ना, उसी पानी में हमने इसको बनाना है। एक्स्ट्रा पानी इसमें ऐड नहीं करना। फर्स्ट स्टेप हमारा डन हो चुका है। अब हम सेकंड ऑयल गरम करेंगे और उसमें पकोड़े ड्रॉप कर देंगे। और जब तक ये मज़ेदार से क्रिस्पी आलू के पकोड़े खूबसूरत सा इनका गोल्डन कलर होता है, तो मैं आपको बाहर का व्यू दिखाती हूँ। माशाल्लाह आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत मौसम हो रहा है और इतनी ठंडी हवा चल रही है। और आपको पता है कराची में इतना खूबसूरत मौसम बहुत कम होता है और कराची वालों को बहुत इंतज़ार था इस मौसम का। इस खूबसूरत से मौसम में मज़ेदार से क्रिस्पी आलू के पकोड़े रेडी हो चुके हैं जो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब हम इसे निकाल लेंगे और अब सेकंड रेसिपी स्टार्ट करूँगी मैं, पानी वाली फुल्की। इसके लिए मैंने 1 कप बेसन लिया है, इसे हम छान लेंगे और इसको फिर हम अच्छे से बीट करेंगे बेसन को। थोड़ी सी वीडियो स्किप हो गई है, इसमें मैंने 1 टीस्पून लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी और 1 टीस्पून नमक और 1 चुटकी सोडा ऐड किया है इसमें। और इसे बहुत अच्छे से बीट कर लिया है और फिर हम इसकी तमाम फुल्कियों को हम ऑयल में ड्रॉप कर देंगे। और जब तक हमें इसे फ्राई करना है, जब तक गोल्डन कलर इसका ना आ जाए, अच्छे से ये फ्राई ना हो जाए। अब हम इसे निकाल लेंगे और अब हम इसका पानी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने हाफ़ प्याली इमली का पल्प लिया है और इसमें ऐड करूँगी 1 टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून काला नमक और 1 टीस्पून चाट मसाला, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर और 1 टीस्पून लाल मिर्च। आप लाल मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक। और इसके साथ मैंने सोट का पाउडर डाला है इसमें, यानी अदरक का पाउडर, हाफ़ टी स्पून। और ये ग्रीन चटनी है 1 टीस्पून। और ये सिंपल ग्रीन चटनी है, हरा धनिया, हरी मिर्च और 2-3 लहसुन, इसको मैंने पीस लिया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दी। इमली के पल्प में हमने तमाम ड्राई मसाले ऐड कर दिए, ग्रीन चटनी ऐड कर दिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 प्याली पानी। फिर हमारा ये मज़ेदार सा चटपटा और खट्टा पानी रेडी हो जाएगा। ये पानी बहुत ही टेस्टी बनता है, इतना ज़बरदस्त इसका टेस्ट होता है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे तो बारिश में पकोड़े बहुत पसंद है। आप लोग भी कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको बारिश में क्या पसंद है। और ये मज़ेदार सा पानी हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी फुल्कियाँ, क्योंकि जब फुल्कियाँ हम इस पानी में ऐड करेंगे तो फुल्कियों में भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा, क्योंकि फुल्कियाँ यही पानी सोख करेंगी। हमने इसीलिए इसको सादे पानी में नहीं डाला, डायरेक्ट इसी पानी में ऐड किया है ताकि फुल्कियों में भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। अब इसमें प्याज ऐड कर देंगे और प्याज के साथ ही मैंने थोड़ा सा पुदीना भी चॉप करके ऐड कर दिया था इसमें, और मैंने रिंग में प्याज कट किए, ये भी इसमें ऐड कर देंगे। और ये मज़ेदार सी खट्टी और चटपटी रेसिपी हमारी रेडी हो चुकी है। और आई एम श्योर आप लोग के मुंह में ज़रूर पानी आ रहा होगा इतनी मज़ेदार रेसिपी देखकर। ज़बरदस्त से मौसम में मज़ेदार सी रेसिपी हमारी रेडी हो चुकी है, खट्टी पानी वाली फुल्की और क्रिस्पी आलू के पकोड़े। दोनों रेसिपी बहुत ही टेस्टी हैं, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली में लाजमी शेयर कीजिएगा। फिर इंशाल्लाह मज़ेदार सी रेसिपी के साथ फिर हाज़िर होंगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।